वालेकुम, क्या हाल है आप सबके। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। और जैसा कि आप देख सकते हैं टाइम, ये टाइम है हमारी वेडनेसडे मॉर्निंग का। गुड मॉर्निंग। और अब जल्दी से कर देते हैं नाश्ता क्योंकि हो चुका है नाश्ते का टाइम। तो देखते हैं आज नाश्ते में हमारे पास क्या है। हमारे पास वाह वीआईपी बॉइल्ड एग, आप देख सकते हैं मलाई। क्या धुलाई? मस्त जोक मारा रे, ये हंस रहे हलकट हंस। क्या हुआ? धुलाई। अब्दुल करीम भाई को सुबह सुबह मस्ती हुई भर गई है। के साथ कड़क रोटी चाय। जल्दी से कर देते हैं नाश्ता। और आज है तबीयत ख़राब क्योंकि हो रही है खांसी, तो बॉयल एग भी मैं खा लेता। तो मिलेंगे आपसे कहाँ पर? जी हाँ, अब आपसे मिलेंगे गाड़ी में। तब तक के लिए बाय। फाइनली जी हाँ, हम बैठ चुके हैं गाड़ी में, जा रहे हैं शॉप। टाइम हो रहा है 1 और अब हम रोज़ ही हो रहे हैं लेट। और टाइम अब समझ लें शॉप का है तो 12:30, लेकिन हम जा रहे हैं रोज़ाना ही 1 बजे। तो जाते हैं शॉप पे और फिर मिलवाएंगे आपको आपके फेवरेट कैरेक्टर इस्माइल चाय वाला से। तबीयत है थोड़ी सी ख़राब क्योंकि खांसी हो रही है ज़्यादा। लेट्स सी क्या सीन होता है, जो होगा बताया जाएगा। यही तो है हुसैन हनीफ के व्लॉग्स। तो जाते हैं शॉप पे, मिलता हूँ वहीं पे। तब तक के लिए बाबा। फाइनली हो चुका है खाना खाने का टाइम। तो देखते हैं आज खाने में हमारे पास क्या है। खाने में देखते हैं हमारे पास क्या है। आज खाने में है वाव वीआईपी शाशरेक। तो खाएंगे जल्दी से वीआईपी ये खाना और लेट्स सी फिर क्या सीन होता है, जो होगा बताया जाएगा। मज़े मज़े की होंगी यहाँ पे मस्तियाँ, मज़े मज़े के हम करेंगे चाय वाले से अभी सवाल। लेट्स सी जो सीन होगा बताया जाएगा। मिलते हैं खाने के बाद, तब तक के लिए फाइनली खाना हमने खा लिया है। वीआईपी था शाशरेक। और अब मिलवाएंगे आप सबको आप सबके फेवरेट कैरेक्टर इस्माइल चाय वाला से, जो कि दिया है फर्स्ट शिफ्ट की चाय। तो मिलते हैं आप सबके फेवरेट कैरेक्टर इस्माइल चाय वाला से। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। आ चुके हमारे पास बहुत प्यारे भाई इस्माइल चाय वाला। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है भाईजान? भाई अच्छा भाई, सबसे पहले तो आप कल वाले सवाल का दे दो जवाब और फिर आपको करना है नया सवाल, क्योंकि आज आप आए हो फर्स्ट शिफ्ट की चाय लेकर, तो हम पियेंगे आपकी चाय। लेकिन इससे पहले हम आपसे कर लेते हैं सवाल, हम आपसे दे लेते हैं सवाल का जवाब। तो कल वाला सवाल रिपीट करो और उसका जवाब दे दो सबसे पहले। वो कौन सी ऐसी चीज़ है? थोड़ा ज़ोर से। अच्छा, वो कौन सी ऐसी चीज़ है जिनको हम जितनी भी ठंडा कर जाए ना तो वो फिर भी गर्म रहता है? सही है, क्या चीज़ है वो? बजाय फ्रिज में भी रखो फिर भी गर्म रहता है। उसका जवाब है गरम मसाला। कौन गसाला? क्या? गरम मसाला भाई। गरम मसाला नहीं भाई, क्या कह रहा था? I don't know what you want to say. गजाला कह रहा था ये। गसाला क्या? अच्छा भाई, अब आज नया सवाल सबसे पहले नाज़रीन को बता दो भाई, जवाब इन्होंने दे दिया है गरम मसाला। उम्मीद करता हूँ जवाब आपको पसंद आया होगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। यही है हुसैन हनीफ के व्लॉग्स। तबीयत है थोड़ी सी ख़राब, खांसी हो रही है। क्या क्या हो रहा है? कौन आंसर? खांसी, कुछ भी खांसी। कौन आंसर? तो जी हाँ भाई, खांसी हो रही है, तबीयत ख़राब है, लेकिन फिर भी व्लॉग तो बनेगा। तो व्लॉग तो बनेगा, चाय वाला हमारे साथ ज्वाइन रहेगा इंशाल्लाह। भाई एक बात बता रहा हूँ। जी भाई बताओ, क्या बता रहे हो? आज आप बोल रहे थे एक सवाल नाज़रीन से करना है। चलो करो। मतलब लौ के साथ मैरिज सही है या बगैर लौ? अच्छा, ये चाय वाले से भी मैं डिस्कस कर रहा था कि अभी हम रोज़ाना एक नया टॉपिक्स इंशाल्लाह ले आएंगे। तो ये हमारे व्लॉग की नई चीज़ होगी। रोज़ाना कोई ना कोई टॉपिक होगा जिस पर हम करेंगे बातें। तो चाय वाला भी हमारे साथ ज्वाइन रहेगा। चाय वाले से हम उस टॉपिक के बारे में बात किया करेंगे। अब्दुल करीम भाई भी हमारे साथ हो तो अब्दुल करीम भाई से भी बात किया करेंगे। और सेंटर में जो और मज़ीद लोग हैं जो आना चाह रहे हैं व्लॉग में, तो उनसे भी हम उस टॉपिक के बारे में बात किया करेंगे। तो यही है हुसैन हनीफ के व्लॉग। नई नई चीज़ें आने वाली हैं, इन्जॉय कीजिएगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि यही है हुसैन हनीफ के व्लॉग। तो हम मिलके करेंगे बजाएगा बाय बाय। बाबा, मिलके करेंगे बाबा। बाय बाय। यार सबसे पहले अभी चाय पियेंगे और देखते हैं फर्स्ट शिफ्ट की कैसी रहे चाय। अब्दुल करीम भाई के लिए भर दो चाय। तो फर्स्ट शिफ्ट की चाय आ चुकी है और इसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि वो क्या नई चीज़ हमें ऐड करना चाह रहे हैं और क्या है टॉपिक, सब बताते हैं। तो फर्स्ट शिफ्ट की चाय का रिव्यू दे देता हूँ मैं। वीआईपी चाय, आउट क्लास चाय। तो पीते हैं चाय, फिर बातें करते हैं बाद में। मिलते हैं थोड़ी देर में, तब तक के लिए बजाएगा बचाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे पास आ चुके हैं बहुत प्यारे भाई आदि शेख। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है भाईजान? भाई आदि शेख, आप मिल्क शेक पीते हो? आदि शेख, आप मिल्क शेक पीते हो? मस्तियाँ शुरू हो चुकी हैं राबिया गारमेंट्स में। और सबसे पहले इनसे दे देते भाई, आप कल वाला सवाल दोबारा कर लो और उसका जवाब दे दो।
कल हमने सवाल किया था कि वो कौन सी चीज़ है जो धूप में भी नहीं सूखती है, धूप में भी नहीं सूखती। अच्छा, क्या है जवाब? उसका जवाब ये है कि वो कौन सी चीज़ है जो धूप में नहीं सूखती है, पसीना। क्या बोल रहे हैं? पसीना क्या? तो पसीना हो आएगा, सूखेगा नहीं। तो क्या जवाब है? पसीना। हसीना नहीं पसीना। तो उम्मीद करता हूँ जवाब आपको पसंद आया होगा। बहुत प्यारे भाई आदि शेख हमारे पास, बहुत प्यारे भाई हैं, बहुत प्यार से हमारे पास आते हैं और रोज़ ही माशाल्लाह से आ रहे हैं। तो उम्मीद करता हूँ जवाब आपको पसंद आया होगा। अब इनसे करते हैं आज का नया सवाल, देखते हैं कि आज का वेडनेसडे का इनके जहन में क्या सवाल आया है। तो जी भाई, आज का नया सवाल क्या है आपके जहन में? आज मेरे खड़े खड़े जहन में सवाल आया। अच्छा, खड़े खड़े आ गया। आता है हमारे खड़े खड़े आया। वो कौन से डिजिट्स हैं, वो कौन से नंबर हैं जो लंडी करंजी में बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं? थोड़ा ज़ोर से एक दफ़ा फिर से बोलो। कौन से डिजिट्स हैं, वो कौन से ऐसे नंबर हैं जो लंडी करंजी में बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं? तो सवाल आपने सुन लिया होगा, जवाब आपको देना है कमेंट्स में। आदि शेख से हम जवाब देंगे कल वाले व्लॉग में। तो ये व्लॉग भी देखना है एंड तक, कल वाला व्लॉग भी देखेगा एंड तक। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा, क्योंकि यही है हुसैन हनीफ के व्लॉग्स और हम दोनों भाई मिलके करेंगे। बाय बाय। आ चुके हैं हमारे पास बहुत प्यारे भाई इस्माइल चाय वाला, सेकंड शिफ्ट की चाय देकर आए थे बहुत प्यारे भाई, और हमने चाय इनकी पी ली है। वीआईपी चाय लाए थे भाई, कस्टमर आ गए थे, इससे मैंने रिव्यू अभी नहीं दिया। अभी बता देता हूँ सबको कि वीआईपी चाय लाए थे बहुत प्यारे भाई इस्माइल चाय वाला। अब इनसे कर लेते हैं वीआईपी सवाल। जी भाई, क्या ले आए हो आज नया सवाल? आज नया सवाल है क्या कर रहे हो ये? और जैसा कि आप देख सकते हैं इस्माइल चाय वाले को, इसका आवाज़ बहुत आ रहा है क्योंकि चलो अब जोर से करो आवाज़ सवाल। बहुत तेज रही है, क्योंकि इस वजह से इसको मुंह तरफ है। चलो सही, अब जोर से करो सवाल। आज मैं एक नया क्वेश्चन ले आया हूँ आप लोगों के लिए, क्योंकि आप लोगों ने देना है क्या जवाब। कल या आज कमेंट करना है, जो सामने आएगा उसके सामने करा। तो अस्सलाम वालेकुम। आज वो कौन सा ऐसा फल है, क्या? वो कौन सा ऐसा फल है जितना खाते हो वो ख़त्म नहीं होता? अच्छा, कौन से ऐसा फल है जितने खाते हो वो ख़त्म नहीं होता? वीआईपी सवाल किया इस्माइल चाय वाले ने, आप लोगों को जवाब देना है कमेंट्स में। इनसे हम देंगे जवाब कल वाले व्लॉग में। और सलमान भाई भी आ चुके हैं। जी भाई, क्या कहेंगे? आपसे रोज सवाल करते हैं, आज हम इनसे सवाल करते हैं। अच्छा। आप इनसे पूछें कि आपके अब्बू का शादी होगा या नहीं होगा? अरे कहना क्या चाहते हो? हमारा अब्बू का शादी तो हम होता भी नहीं था, हमारा शादी की शादी नहीं होता भाई। और अचानक आ चुके हैं सलमान भाई। अपने अब्बू की शादी में नहीं था। मस्त जोक मारा रे, ये हंस रहे हलकट हंस। अब्बू की शादी में कहाँ थे जब आप अब्बू की शादी में? मेरे ख्याल से तुम हुआ होगा अपने अब्बू की शादी में, कहीं मुझसे पूछ रहे। अच्छा, मतलब आपके अब्बू का नाम पता है आपको? क्या कह रहे? चलो बता दो, अपने अब्बू का नाम बता दो। तो आप इतना घबरा क्यों गए हो? आप घबरा क्यों गए हो? आप घबरा क्यों गए हो भाई? बता दो अब्बू का नाम। क्यों हो भाई? चलो बता दो, क्या नाम है आपके अब्बू का? नाम तो बताइए। अब्बू की शादी याद नहीं होती। अपने अब्बू का नाम अब जल्दी से, क्या है आपके अब्बू का नाम? मोहम्मद खलील। मोहम्मद खलील। बता दिया नाम सलमान भाई, मोहम्मद खलील। तो फाइनली इस्माइल चाय वाले ने बता दिया। हुसैन और भाई, मैं आज आपसे बात करता हूँ। जी, करो। सामने प्रैंक करके। चलो आओ, इस पे करो। तो हमारा जो फैमिली देखता है हाँ। क्यों उनको कमेंट करना भी नहीं आता है, सब्सक्राइब भी पर अच्छा नहीं होता है, उसको मोबाइल चलाने नहीं आते कि कोई वीडियो चल रही कि उसको उर्दू बोलना लेकिन फिर भी देखता है व्लॉग हमारे। हाँ, देखता है क्या ही लेकिन बात। उर्दू नहीं आते है उसको। अच्छा, तो मैंने क्या आता है? तभी उसी दिन पश्तो में बात की है, उसने कहा कि तुम पश्तो में बात करो। अच्छा, और करो पश्तो में बातें। हाँ, और भी पश्तो। तो भाई चाय वाला कह रहा है कि भाई जो इसके घर वाले हैं, जो इसके रिलेटिव्स हैं, वो देख तो रहे व्लॉग, तो उनको ज़्यादा उर्दू समझ नहीं आती जितनी ज़्यादा पश्तो समझ आती है। जाहिर सी बात है, वो पश्तो ज़बान है उनकी। तो ये कह रहा है मैं पश्तो में और ज़्यादा बातें क्या करूँगा, क्योंकि इनके जो फैंस हैं वो कह रहे हैं भाई पश्तो में और ज़्यादा बातें क्या करवा। लेट्स सी क्या सीन होता है, जो होगा बताया जाएगा। यही तो है हुसैन हनीफ के व्लॉग्स। नाज़रीन को बता दिया हम अब से टॉपिक पे बात क्या करेंगे। कल से इंशाल्लाह नए नए टॉपिक्स हम लाएंगे। एक टॉपिक होगा, उसी पे पूरा दिन बातें होंगी। आपसे हम उस बारे में बात करेंगे, अब्दुल करीम भाई से बात करेंगे, सलमान भाई से बात करेंगे, और भी जो सेंटर में से आना चाहे हम उन सब से बातें करेंगे। तो क्या ख्याल है आपका इस बारे में? ये जो मैंने नई चीज़ सोची है, कैसी है ये? आई ऑल्सो थिंक अबाउट दिस टुडे इन दिस। मतलब आप क्या कहना चाह रहे हो? ये सही सोचा है मैंने या नहीं सोचा है? सही सोचा है ना? एक टॉपिक होगा, उसी पे ही बात होगी पूरा दिन, सुबह से लेकर रात तक, सिर्फ उसी पे बात होगी। सही है? सवाल होते रहेंगे, सवाल जवाब तो चलते ही रहेंगे हमारे। सिर्फ एक ये नई चीज़ ऐड करने जा रहा हूँ, तो समझ आ गई होगी आप लोगों को। रोज़ाना एक टॉपिक होगा, जो टॉपिक होगा वो मैं आपको बताया करूँगा सुबह गाड़ी में। बात हो जाएगी जी, हर टॉपिक पे हम लोगों ने रोज़ाना का एक एक टॉपिक होगा। हाँ, रोज़ाना। तो अगर आपके जहन में भी कोई टॉपिक हो तो ज़रूर हमें कमेंट करके बताएं। और जो मेरे जहन में टॉपिक्स हैं वो तो इंशाल्लाह मैं कल से इंशाल्लाह स्टार्ट कर दूंगा। बाकी जो जो नए नए टॉपिक्स अगर आपके जहन में हो तो बिल्कुल बताएं, हम उस पर भी बात करेंगे। ये हुसैन हनीफ के व्लॉग्स।
तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो अब हम मिलके करेंगे बजाएगा भी और बाबा भी बाबा। करेगा। और क्या कहना चाहोगे कुछ आप कह रहे हो भाई पश्तो में, आप अपने फैंस से क्या कहना चाहोगे? पश्तो के फैंस द पार दा कोल वाड़म स्मर्श कब दा यूट्यूब चैनल ले Hussein Anif Vlogs numde chigar de मतलब पूरी दा vlogs पूरा दा पास इच समय वावरी और सम सोच पर होती थोड़ा जोर से। सम सोच पर होती और ऐसा सम फायदा हुआ है। क्या बोल रही है? समोसे वमोसे बता। समोसे और सन प्रूफ गाड़ी पता नहीं क्या। शुक्र है तो भाई ये आपने सब पश्तो में बोल दिया, अब इसको उर्दू में बताओगे आपने क्या बोला ताकि हमें भी तो समझ आए। उर्दू में बोलूँगा कि जो हमारे व्लॉग से जिनको अपनी उर्दू समझ नहीं आता है, जो हम उर्दू में बोलते हैं सबको, जिनको उर्दू बोलना नहीं आता है, पश्तो वाले फ्रेंड्स हमारे सारे फ्रेंड इसी तरह के, कोई घर वाला कोई और ना, तो उनको मैं कहता हूँ ये देखते रहो, इनमें से हम बड़ी अच्छे बातें करते हैं, इनको समझ जाओ और उससे आप बड़े फ़ायदे ही लेगा। तो ये इस्माइल चाय वाला पश्तो में भी बातें क्या करेंगे, उर्दू में तो बातें हम करते ही हैं। और पश्तो फैंस भी अब माशाल्लाह से हमारे व्लॉग्स देखना शुरू कर रहे हैं, पश्तो फैंस इनकी भाई की वजह से। तो बिल्कुल पश्तो में भी ये भाई बातें क्या करेंगे, उर्दू में तो हम बातें करते ही हैं। ये ही है हुसैन हनीफ के व्लॉग, नई चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी आगे, अभी और भी नई चीज़ें देखने को मिलेंगी। और अब्दुल करीम भाई क्या कह रहे हो? नहीं आप आंसर हो अब्दुल करीम भाई के जहन में कोई क्या, अब्दुल करीम भाई क्या कर रहे हैं? वो बोल रहे थे, मैंने कहा मतलब पश्तो में बोला था सम फायदे, मतलब सब फायदे जो आप ये बोला था कौन से समोसे अपने ऊपर काफ़ी माल खुला हुआ था, लेकिन अब्दुल करीम मैंने सब समेट दिया। पूछे तो अब्दुल करीम भाई आप कैसे समेट देते हो सब यार इतना जल्दी? बस यार कोई नया डायलॉग नहीं हो जाए? अल्लाह पाक का करम है। वो कल वाला डायलॉग आपका मशहूर हो गया भाई। हाँ वो लोगों को बहुत पसंद है। हाँ वापस हो जाए। सेंटर में आया, दुकान खोली और पकड़ के लोग कह रहे यार वो आपने क्या बोला है। क्या था क्या वो? कौन सा वाला बोला? वो वाला यार जो आपने बोला। अब अपनी क्या तारीफ करूं, परवार से मैं डरूं। कैसा दिया आपको है? नहीं दिया? अच्छा तो ये डायलॉग मशहूर हो गया। सलमान भाई क्या कहेंगे इस डायलॉग के बारे में? आप सुबह कह रहे थे आप अब्दुल करीम में, मज़ा आ गया। तो सलमान भाई को बहुत मज़ा आ गया, इस डायलॉग में पसंद कर दिया सलमान भाई ने। ये हुसैन हनीफ के व्लॉग्स VVIP चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं, और भी मज़ीद आगे VVIP चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। ये हुसैन हनीफ के व्लॉग्स आ चुके हैं हमारे पास बहुत प्यारे भाई इस्माइल चाय वाला। हिसाब क्लियर करना है तो इनका हिसाब हम करते हैं क्लियर। और ये पता नहीं क्या लिया भाई, क्या खा रहे हो? ये दालसा क्या है? दालसा भाई नहीं ये लोग कहाँ से आते हैं? अरे जब आप ये दालसा अच्छा दालसा, कौन सा फालसा? खालसा नहीं भाई, दालसा था। तो इसमें चाय बता चुका भाई। कोई मज़े की बात है आपके पास करने को? यार आज नहीं है यार, दालसा तो आपने खा लिया, दालसा बोलते हो आप इसको? दिमाग पे लगेगा फिर बातें आ जाएंगी इंशाल्लाह ताला। बड़ा अच्छा था यार ये। अच्छा था ये, मज़ा आया। तो बहुत अच्छा लगा इनको भाई को। और असल में सीन अभी ये हुआ कि ये भाई आए और कुछ खा रहे थे, तो बीच में ये हुआ कि एक बच्चा आ गया कोई मांगने वाला, तो इस्माइल चाय वाला ने जो दालसा था वो उस बच्चे को दे दिया। Oh my God! Wow! तो बहुत अच्छी बात है, इस्माइल चाय वाले की बात है ये। बीच में वो आ गए थे तो मुझे वीडियो स्टॉप करनी पड़ गई, लेकिन उन्होंने, इस भाई ने, बता दूं मैं आपको, इन भाई ने वो जो मांगने वाला आए तो उनको वो दे दिया। तो बहुत अच्छी बात है ये इस्माइल चाय वाला की। अच्छी बात हमें ये पता चल गई है कि जो भी आपकी दुकान पे, आपकी शॉप पे या आपके घर पे कोई भी अगर मांगने वाला आए तो उसको खाली हाथ ना भेजें और कुछ ना कुछ ज़रूर दे दिया करें। अच्छी बात है ये आज की जो हमें पता चल गई। सही कह रहा हूँ भाई, नहीं कह रहा हूँ? बिल्कुल आपकी बात सही है। आपके औकात से ज़्यादा भी नहीं, आपका औकात जितने उनके साथ दे दी, जो भी मतलब मांगने वाला के नाम पे मांगना था दे दिया कर। बिल्कुल आप दे दिया था। लेकिन ऐसा कोई फ्रॉड होता है, चर्सी और रेवन्यू है, कोई नशी होता है, उसको नहीं दिया था। उसको देना आराम होता है, लेकिन खैरात देना जो गरीब होता है उनका अच्छा है। मस्जिद को देना, गरीब को देना। तो आज की अच्छी बात हमें पता चल गई। यही हुसैन हनीफ के व्लॉग्स VVIP बातें पता चल जाती है आप सबको। मिलेंगे आपसे, हम कहाँ मिलेंगे आप तो सब जानते ही हैं, लेकिन इनसे हम कर लेते टाटा बाय बाय, क्योंकि चाय वाला हमारे साथ ज्वाइन नहीं होगा। इसमें चाय वाला टाटा बाय बाय कर दो एंड में अच्छी बात के साथ। टाटा बाय बाय। टाटा बाय बाय कर दिया आपने, टाटा बाय बाय। इन्होंने टाटा बाय बाय कर दिया इस्माइल चाय वाले ने। और अब हम जाएंगे घर पे, तो वहीं आपसे मिलेंगे, इस्माइल चाय वाले से मिलेंगे हम कल। व्लॉग को देखा करें एंड तक, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। तबीयत थोड़ी ख़राब चल रही है, खांसी वगैरह भी है, लेकिन फिर भी व्लॉग तो बनेगा। जाते हैं घर, मिलता हूँ वहीं पे, तब तक के लिए पापा। हिसाब आज का ये भी हम बताया करें लोगों को भाई, क्या हिसाब बनता है, ये तो हमने कभी बताया ही नहीं है। कितनी पी आज चाय हमने? आज मेरे ख्याल से 4 चाहिए। 4 चाय कितने हो गए? 80 80 रुपये। तो दे देते हैं चाय वाले को हम 80 रुपये। तो इससे ये भी हमें पता चल गया कि जो हिसाब होता है चाय वाले का वो कितना बनता है। ये हुसैन हनीफ के व्लॉग्स।
जैसा कि आप देख सकते हैं जी ऑन टाइम हम पहुंच चुके हैं घर पे और अब हो चुका है हमारा खाने का टाइम। तो देखते हैं आज खाने में क्या है हमारे पास। और जैसा कि आप देख सकते हैं वाह, आज स्टार्टर में हमारे पास है VIP ढोकरे, और इसको हम मेमनी में कहते हैं ढोकरे। और जो हमारे फैंस हैं काफ़ी सारे, जो पश्तो वाले भी फैंस हैं और उर्दू स्पीकिंग वाले भी फैंस हैं, तो वो ज़रूर बताइएगा कि आप लोग ढोकरे को अपनी ज़बान में क्या कहते हैं। मेमनी में तो इसको कहा जाता है ढोकरे। तो स्टार्टर में ये है, और मेन कोर्स में क्या है बताते हैं आपको अभी। कोर्स में हमारे पास है वाह VIP स्पेशल शाशरेक और चावल इसके साथ। तो जल्दी से खा लेते हैं VIP खाना और फिर देखते हैं क्या सीन होगा। जो होगा बताया जाएगा, क्योंकि यही है हुसैन हनीफ के व्लॉग्स। तो जल्दी से खाते हैं अब खाना। जैसा कि आप देख सकते हैं जी हाँ, VIP कॉफ़ी। तो दवाई पी है और इसके बाद अब मैं पी रहा हूँ ये कॉफ़ी। तो व्लॉग को यही करते हैं दी एंड। उम्मीद करता हूँ व्लॉग आपको पसंद आएगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलेंगे आपसे कल इंशाल्लाह इस अपनेपन के साथ। क्या आप अपना रखेंगे बहुत सारा ख्याल। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय, टेक केयर, गुड नाइट, बाय बाय। हाथ में कॉफ़ी का कप है इसलिए एक्शन नहीं कर सकता। बाय बाय।